देखो मुझे कमेंट आ रहा था कि मेरे मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो मैंने बोला कि उसे मैं ठीक कर सकता हूँ सिर्फ एक क्लिक में। कुछ तुम्हें सेटिंग करना होगा जिस सेटिंग का उपयोग करके तुम अपने ये जो प्रॉब्लम को तुम 100% ठीक कर सकते हो। तो मैंने बोला उसके लिए तुम क्या करो, सेटिंग ऑन करो। सेटिंग ऑन कर देने के बाद तुम्हें क्या करना होगा, आना होगा साउंड। जैसे कि हर एक मोबाइल में अलग अलग होता है, जैसे कि अभी मैं जो बता रहा हूँ वो रियलमी के फ़ोन में ये सेटिंग बता रहा हूँ, पर ऐसा नहीं है। आप को सबका मैं गाइड देते चलूँगा, रेडमी, रियलमी, ओप्पो, वीवो, सैमसंग, सबका मैं गाइड यहीं से करते चलूँगा, ठीक है। देखो ये रियलमी के फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन होता है, रेडमी के फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन होता है, और सैमसंग के फ़ोन में भी यही सेटिंग आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक कर देना होगा साइलेंट वाइब्रेशन पे। इतना करने के बाद देखो तुम्हें जो हमारा साउंड यहाँ पर दिख रहा है ना, मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, इनको क्या करना है कि तुम्हें मैनेज कर लेना है। यदि तुम्हारे में कम होगा ना तो इसको जिस तरह से मैं किया हूँ ना, या तुम अपने अनुसार जितना आवाज़ तुमको चाहिए ना उतना पे तुम मैनेज कर सकते हो इसको, ठीक है। यहाँ से तो मैनेज कर लेना। और उसके बाद यदि इससे भी तुम्हारा प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है तो तुम्हें एक और चीज़ पर ध्यान देना होगा। यहाँ पर देखो वाइब्रेशन मोड में तो नहीं ना, इसको तुमको देखना होगा एक बार। इतना देखने के बाद देखो दूसरा जो हमारा टॉपिक है उसमें क्या करना है हमको, डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ पर होगा, इस पर क्लिक कर देना होगा हमें। यहाँ पर क्लिक कर देने के बाद देखो डू नॉट डिस्टर्ब है, ये मुझ में ऑफ है भी, ठीक है। यहाँ पे म्यूट मीडिया एंड डू नॉट डिस्टर्ब स्टेशन, यहाँ पर दूसरा जो है ऑप्शन ये भी हमारा बंद है। शेड्यूल भी बंद है। ये जिस तरह से मुझ में दिख रहा है ना उस तरह से तुमको भी देख लेना है, तुम्हारे में सब कुछ बंद होना चाहिए। रिंग टोन फॉर रिपीटेड कॉल्स ये सब बंद है मुझ में, ठीक है। तो ये लास्ट वाला सेटिंग तो कुछ और है, ठीक है, इस पर ध्यान नहीं देना है, पर जितने मेरे सेटिंग बताया उस पर हमको ध्यान देना होगा, ठीक है। यहाँ देखना तुम्हारे वो जो फ़ोन होगा वो साइलेंट तो नहीं ना, साइलेंट होगा तभी आवाज़ नहीं आएगा, तो इसको रिंग टोन पर सिलेक्ट कर लेना होगा, ठीक है। इतना कर लेने के बाद और यहाँ पे वॉल्यूम बटन जो है इसको छोड़िए, इसको इससे कोई हमको कोई मतलब नहीं है। तुम्हें रिंगटोन जो है उसको सेट कर लेना होगा यहाँ से, यदि रिंगटोन नहीं होगा तभी तुम्हें आवाज़ नहीं आता होगा। यहाँ से हम रिंगटोन को सेलेक्ट कर लेंगे जो भी तुमको रिंगटोन चाहिए, ठीक है। इतना करने के बाद तुम्हें एक और काम है जो करना होगा, ठीक है। यहाँ देखोगे तो यहाँ मिलेगा तुमको एसेसिबिलिटी करके सेटिंग मिलेगा एक, ठीक है। यहाँ पर देखो एसेसिबिलिटी, इस पर क्लिक करना होगा। इतना करने के बाद तुमको आना होगा एसेसिबिलिटी करके और सेटिंग मिलेगा, उसमें तुमको जाना होगा। देखो यहाँ पे मिलेगा एसेसिबिलिटी, इस पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद तुम्हें जाना है हेयरिंग में। हेयरिंग में जाने के बाद यहाँ देखो मोनो लिख रहा है, ठीक है, यहाँ पे मोनो लिख रहा है ना, तो मोनो को सिलेक्ट कर देते हैं। तो होता क्या है कि जो हमारा जो भी हम गाना सुनते हैं उसका जो आवाज़ आता है ना वो आवाज़ थोड़ा कम आता है, ठीक है। तो इसको मोनो बंद कर लेना होगा। यहाँ पे तुम ऑडियो बैलेंस कर लेना, ठीक है। ऑडियो बैलेंस करने के बाद इतना करने के बाद तुम्हारा जो काम है ना वो काम 100% जो तुम्हारा साउंड प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम यदि सेटिंग से होगा तो वो ठीक हो गया होगा, ठीक है। यदि तुम्हारा स्पीकर ख़राब होगा तो वो यहाँ से ठीक नहीं होगा, उसको तुमको रिपेयर करना होगा, ठीक है। पर मैं ऐसा करता हूँ कि जो जितने में मैं सेटिंग बताया हूँ ना उस सेटिंग के उपयोग करके तुम अपने फ़ोन का 100% प्रॉब्लम सेटिंग से होगा तो उसको सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। पर वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करना कि तुम्हारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ, ओके।